देखिए, बकल कैविटी, ओसोफेगस, फायरिंग्स, यहाँ तक तो ठीक है, लेकिन इसके आगे ये दो भाग में बढ़ जाता है। एक तो हमारे मटके की तरफ जाता है यानी पेट की तरफ, और दूसरा जाता है हमारे फेफड़े की तरफ। जिसको फेफड़े की तरफ जाना है वो फेफड़े की तरफ जाएगा, जिसको पेट की तरफ आना है उस चीज़ को पेट की तरफ आना है। लेकिन किस चीज़ को फेफड़े की तरफ जाना है और किसको पेट की तरफ, इसका निर्धारण कौन करता है? इसका निर्धारण करता है एपिग्लोटिक्स। इसका निर्धारण कौन करता है? एपिग्लोटिक्स। एपिग्लोटिक्स ही निर्धारण करता है कि किस चीज़ को पेट की तरफ जाना है और किस चीज़ को फेफड़े की तरफ जाना है। समझ रहे बात को? और इस एपिग्लोटिक्स को निर्देशित कौन करता है? अब खाना खा रहे हैं, इसको फेफड़े की तरफ तो जाना है नहीं, इसको तो पेट की तरफ जाना है। अब इस बात का निर्देश हमारे एपिग्लोटिक्स को कौन देता है? हमारे एपिग्लोटिक्स को इस बात का निर्देश हमारा ब्रेन देता है, हमारा मस्तिष्क, हमारा दिमाग। वही बताता है कि भैया खाना जा रहा है, इसको पेट की तरफ जाना है, तो वो उसके लिए रास्ता छोड़ देती है। जब हम खांसते हैं, भैया बलगम आना है, तो ये इधर हो जाएगा और फेफड़े की तरफ से आ जाता है। आप समझ रहे हैं ना? लेकिन कई बार क्या होता है कि हम जब कोई चीज़ सोच रहे होते हैं और खाना खा रहे होते हैं या पानी पी रहे होते हैं, या हमारा यूँ कहे कि हमारा दिमाग जो है किसी अन्य चीज़ में, अन्य बात में व्यस्त है, तो ऐसे में एपिग्लोटिक्स को कोई निर्देश नहीं मिल पाता, यानी कोई सूचना नहीं मिल पाती कि ये खाना जा रहा है कि क्या करना है, ये खाना जा रहा है तो किधर जाना है इसको, ये निर्देश उसको नहीं मिल पाती। तो जब ये निर्देश नहीं मिल पाती तो कई बार तो सही रहता है, लेकिन कई बार ये फेफड़े की तरफ चली जाती है। तो जब ये फेफड़े की तरफ जाने लगती है तो फेफड़ा एक जोर का झटका लगाता है ऊपर की तरफ, जिसको आप हिचकी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? हिचकी। लेकिन यही खाना कई बार फेफड़े की तरफ कुछ ज़्यादा ही नीचे चली जाती है, तो फेफड़ा इसको और ज़्यादा ज़ोर से प्रेशर मारता है। ठीक है? तो आप देखेंगे कई बार नाक से पानी निकल जाता है, आँख से आंसू आ जाते हैं, या फिर आप कई बार देखेंगे अनाज का, अन्न का कोई दाना जो है नाक में फंस गया, जिससे सर ठोक के जो इसको कोशिश करते हैं कि नीचे आ जाए, मुंह में आ जाए या नाक के जरिए बाहर निकल आए, तो इसको बोलते हैं सरक जाना। इसको बोलते हैं सरक जाना। ये भी हिचकी का ही एक रूप है। समझे ना? आप तो समझ गए हिचकी क्यों आती है या सरकता क्यों है आदमी। समझ रहे हैं? ये सारा खेल जो है ना एपिग्लोटिक्स का है। थैंक यू फॉर वॉचिंग।